ऐसी बेवकूफ़ाना चीज़ें जो सब करते हैं लेकिन बोलता कोई नहीं। फैक्ट नंबर 1, गूगल के सामने आकर भूल जाना कि सर्च क्या करना था। फैक्ट नंबर 2, अपनी पुरानी बातों को याद करना और दोबारा शर्मिंदा होना और खुद पर हंसना और ये बात किसी से ना कहना। फैक्ट नंबर 3, अपने दोस्त को रिप्लाई करने के लिए लॉन्ग आंसर टाइप करना और टाइप करने के बाद डिलीट कर देना। ओवर थिंकिंग जिंदाबाद। फैक्ट नंबर 4, फ्रिज को बार बार चेक करना जैसे फ्रिज में खाना बनकर प्रकट हो जाएगा। फैक्ट नंबर 5, दूसरे को उबासी मारता देख क्या तुम्हें भी उबासी आई है तो बोलो